हेलो दोस्तों, कल मेरा बर्थडे था 31 जुलाई को। तो मुझे गिफ्ट मिला था, मैं जहाँ ट्यूशन पढ़ने जाता हूँ वहाँ से, इसका हेलीकॉप्टर का। तो चलिए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। ये डिब्बा है, इसको 2 घंटा चार्ज करना रहता है। ये इतना छोटा सा रिमोट है, 2 बटन। ये स्टार्ट का है और ये अप यानी ऊपर का है। ये केबल है चार्जिंग। और यही मेरा ड्रोन है। यहाँ तो बेस्ट ड्रोन लिखा है, दिख रहा है तो देख लीजिए। हाँ, बेस्ट ड्रोन लिखा हुआ है यहाँ पर, बेस्ट ड्रोन लिखा हुआ है। चलिए इसे उड़ा के दिखा। तो चलिए दोस्तों इसे ऑन करते हैं। ऑन हो चुका है, स्टार्ट हो गया। ऑफ कर दिया मैंने, ऑन किया, नीचे उड़ रहा है, देख सकते हैं दोस्तों। लैंड हो गया। देखिए दोस्तों, आपने ये कैसे उड़ा। चलिए फिर से उड़ाते हैं। लैंड कर। देखिए दोस्तों कितना अच्छा हो रहा है। देखिए दोस्तों ये कितना अच्छा हो रहा है। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें। तो इस टाइप से रिमोट है और ये है, ये 420 रुपये का पड़ा है। मुझे गिफ्ट मिला है, ट्यूशन जहाँ पढ़ने जाते हैं उनकी दीदी।